हेलो दोस्तों, मैं रवि आपका भाई, आपका दोस्त, आपका मित्र स्वागत करता है आपके यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों तो आज हम बात करेंगे राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी की टाइपिंग टेस्ट को लेकर। दोस्तों टाइपिंग टेस्ट में भी दो प्रकार के आपके पास पेपर होने वाले हैं, एक तो स्पीड और एक इफिशियंसी। दोस्तों तो स्पीड की आज हम बात करेंगे, स्पीड का कितना रो रहने वाला है। दोस्तों एक एक चीज़ को हम वन बाय वन देखने वाले हैं। चलो भाई देखते हैं। देखो पेपर नंबर 1 कौन कौन से लैंग्वेज में होने वाला है, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होने वाला है साथियों, ये आपको देख लेना है। और देखो यहाँ पर आपके कितने नंबर बनने वाले हैं और आपका स्कोर। दोस्तों यहाँ से आपका स्कोर रहने वाला है। पेपर नंबर 1 स्पीड की बात कर रहे हैं हम, किसकी बात कर रहे हैं, स्पीड की बात कर रहे हैं। दोस्तों तो स्पीड में आपको दोनों लैंग्वेज बाय लैंग्वेज आनी चाहिए, हिंदी और इंग्लिश। 5 मिनट आपको मिलेंगे, 5 मिनट इसमें भी मिलेंगे। और आपको यहाँ पर देखो टोटल यहाँ पर नंबर रहने वाले कितने, 50 SC ST को लाना है, कितना 20 नंबर लेना है, और अदर को लेना है 22.5 नंबर लाना है। ये आपको देखना है दोस्तों। और बिल्कुल जेन्युइन सॉफ्टवेयर बताऊंगा और बिल्कुल ऑथेंटिक सॉफ्टवेयर बताऊंगा दोस्तों। मतलब यहाँ से आपके 50 में से 50 पूरे नंबर आने वाला है दोस्तों। तो देखते हैं वो कौन कौन से सॉफ्टवेयर होने वाले हैं। अगर आपको चाहिए अच्छे लगे अपने भाई को सपोर्ट जरूर करें, चैनल पर नए सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। आप लोगों का प्यार और सपोर्ट हमेशा बनाए रखिए। तो चलते हैं सीधे अपने सॉफ्टवेयर की ओर। देखो सबसे पहला सॉफ्टवेयर हो जाएगा, एक एक चीज को हम वन बाय वन देखने वाले हैं। चलो देखते हैं कौन से सॉफ्टवेयर रहने वाला है अपना बेस्ट। तो सबसे पहले बात करते हैं टाइपिंग बाबा की। किसकी बात करेंगे साथियों, टाइपिंग बाबा की। और इंग्लिश में बात करेंगे लर्निंग टाइपिंग की। देखो इंग्लिश में क्या होगा दोस्तों, इंग्लिश में आप लगाना वेबसाइट पे जाकर। देखो एक बात मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपके पास देखो लैपटॉप भी नहीं है ना दोस्तों, तो ये एक OTG आती है, ये OTG अपने मोबाइल में लगाना और एक कीबोर्ड ले आना दोस्तों। मैंने कई साथियों को और कई मेरे फ्रेंड है दोस्तों जो इस मतलब मोबाइल से टाइपिंग करके लगे हुए हैं दोस्तों हाई कोर्ट के अंदर। तो आपको घबराना नहीं है दोस्तों, टाइपिंग कैसी भी सीखी जा सकती है। अभी स्पीड की बात कर रहे हैं हम, किसकी बात कर रहे हैं, स्पीड की बात कर रहे हैं। तो स्पीड को देख लेना दोस्तों। स्पीड आप मोबाइल से भी आपकी स्पीड सही हो सकती है, दोनों बाय लैंग्वेज में। देखो सॉफ्टवेयर बताऊंगा मैं आपको, बहुत अच्छे सॉफ्टवेयर है दोस्तों। अगर आपको चीज़ जैसे लेके अपने भाई को सपोर्ट जरूर करें, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना नहीं भूले। पहले बात कर लेते हैं इंग्लिश की या हिंदी की, दोनों सॉफ्टवेयर बताऊंगा और जो आपके काम के। देखो इंग्लिश की बात करते हैं साथियों, तो इंग्लिश में आप लगाना सर्च इंजन में। देखो पहले मोबाइल को डेस्कटॉप मोड पे कर लेना और उसमें लगाना लर्निंग टाइपिंग इंग्लिश, लर्निंग टाइपिंग लगा देना आप तो। और लर्निंग टाइपिंग पे जैसे ही आप क्लिक करोगे, देखो पहला जो इसका पहला फ्रंट पेज कौन सा खुलेगा वो आपको मैं बता रहा हूँ। देखो कुछ ऐसा खुलेगा और यहाँ पर आपको देखो ऊपर ही ऊपर सर्च इंजन में आपको लगाना है इंग्लिश लर्निंग टाइपिंग, इंग्लिश लर्निंग टाइपिंग दोस्तों। और अब बात करते हैं, देखो इंग्लिश की बात हो रही है तो यहाँ पर देखो तीसरा चौथा ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है लर्निंग टाइपिंग पे। किस पे क्लिक करोगे, लर्निंग टाइपिंग पे दोस्तों। तो जैसे ही आप लर्निंग टाइपिंग पे क्लिक करोगे, आपके सामने कुछ पेज खुलेगा दोस्तों। देखते हैं वो कौन सा पेज होने वाला है और किस तरीके से है। चलो इसमें दो टाइप होंगे दोस्तों, एक तो बिगिनर होगा और एक एडवांस होगा। मतलब एडवांस मतलब आपको चीज़ें सारी कुछ आती है, लेकिन बस आपको स्पीड पे काम करना है, स्पीड पे काम करना है। तो वो चीज़ें दोनों ही टाइप दे रखी है, आप एडवांस या बिगिनर दोनों से शुरू कर सकते हैं। चलते हैं, देखो ये पेज खुल गया और यहाँ पर देखते हैं। देखो एक तो बिगिनर है और एक एडवांस है। देखो अगर आप जीरो से स्टार्ट कर रहे हो ना साथियों, तो जीरो से स्टार्ट कर रहे हो तो बिगिनर पर आप क्लिक करना। जैसे ही बिगिनर पर आप क्लिक करोगे तो आपके सामने बिल्कुल बेसिक से चीजें आएगी। मतलब एक एक चीज आपको पॉइंट टू पॉइंट यहाँ पर समझा रखी है, अपने फिंगर के अकॉर्डिंग जो अपने फिंगर पे चीजें सेट हो रही है दोस्तों, वो चीजें आपको यहाँ पर बताएगी। मतलब यहाँ से अगर आप काफी प्रैक्टिस है यहाँ पे, मतलब लास्ट की प्रैक्टिस तक आपकी उंगलियां इतनी सेट हो जाएगी, मतलब कोई सा भी अक्षर आप टाइप कर सकते हो। इंग्लिश की बात हो रही है। देखो लेसन 1 काफी सारे लेसन दे रखे हैं, तो यहाँ पर वन बाय वन आपको एक एक लेसन को टाइप करते जाना है, मतलब एक एक लेसन की प्रैक्टिस करते जाना है। यहाँ पर ये कीबोर्ड हो गया और यहाँ पर आपके फिंगर के अकॉर्डिंग कौन कौन से फिंगर कौन कौन से बटन पे आपको रखनी है, और इंट्रोडक्शन हो गया और ये एक्सरसाइज स्टार्टिंग। तो यहाँ पर काफ़ी सारी एक्सरसाइज है,
तो ये एक्सरसाइज आप कर लेना साथियों, लास्ट तक आपकी काफ़ी अच्छी स्पीड हो जाएगी। अब बात करते हैं हिंदी की। देखो हिंदी की बात कर लेते हैं। हिंदी में आपको लगाना है typingBaba.com। typingBaba.com पर पहला ही क्या होगा दोस्तों, ऑप्शन होगा, उस पर क्लिक कर देना दोस्तों। जैसे आप स्टेप बाय स्टेप चलना है इस पर। देखो स्टेप बाय स्टेप चलोगे, हर चीज़ आपको समझा रखी है। देखो फिंगर के अकॉर्डिंग नीचे कीबोर्ड दे रखा है और आपको ऊपर टाइपिंग करनी है। मतलब कीबोर्ड अपने फिंगर के अकॉर्डिंग इसमें दे रखी है कि कौन सी उंगली किस अक्षर पे सेट है दोस्तों। तो ये चीज़ें आपको देख लेनी है और ये आपके काफ़ी मदद करने वाली है। अगर आपको चीज़ें अच्छी लगे अपने भाई को सपोर्ट जरूर करें, चैनल पर नए सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। और इससे रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी हो नीचे कमेंट सेक्शन, आप उसमें कमेंट करना दोस्तों, मैं आपका जवाब जरूर दूंगा। तो धन्यवाद, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।